ये देखिए दोस्तों, हमारे यहाँ ये मनी प्लांट का पौधा है। हमारे यहाँ छोटे छोटे प्लांट्स बहुत लगे हुए हैं। पुष्प के बहुत सारे हैं। चलिए आपको मैं दिखाती हूँ। ये देखिए, ये बेलपत्र का पौधा है। कितना बड़ा हो गया है मेरे यहाँ। देखिए ये अपराजिता का पौधा है। पता नहीं क्यों आजकल इसमें पुष्प नहीं आ रहा है और बहुत फूल आते हैं। ये गुड़हल देखिए, ये है सदाबहार। ये डेली हम लोग यहाँ से पुष्प चढ़ाते हैं। ये कनेर का पुष्प है। का कितना बड़ा पौधा हो गया है हमारे यहाँ। ये हरे भरे सारे पौधे हैं। ये देखिए दोस्तों, ये समी का पौधा है। ये देखिए, इन सब पौधों के बीच में पता नहीं क्या हो गया। मेरा एक पौधा ये देखिए, हर सिंगार का पौधा, ये पता नहीं कैसे सूख गया। ये समझ में नहीं आ रहा है। पता नहीं क्या हो गया इसमें, ये मेरा पौधा सूख गया। समझ नहीं पा रहे हैं। आप लोगों को कोई जानकारी हो तो बताइएगा कि पौधा हमारा ये चल जाए। इसमें दूरबा एक तो लग गई है, इतनी लंबी दूरबा है ना कि पूरा नीचे तक गई है हमारी ये दूरबा। ये देखिए, इसमें पता नहीं क्या हुआ। अभी ये अचानक से सूख गया, मेरी नज़र भी नहीं पड़ी। शायद चल जाए, इसीलिए हमने कहा लाओ गुड़ाई कर दें। और गुड़ाई करने के बाद इसमें एक सामग्री है, वही डालेंगे। शायद खाद पानी का काम कर जाए तो चल जाए। इसी में तो एक अपराजिता का पौधा, दूरबा सभी जम गए हैं, इसीलिए हमें लग रहा है सूख गया। ये लो, आज तो खाओ। ये देखिए, पता नहीं क्या क्या तो इसमें जम गया है। इसी में कितनी सारी तो चींटियाँ भी चल रही हैं। ये है, ये थोड़ा सा डालेंगे। ये है हमारा चावल और दाल का पानी, जो चावल दाल धुलते हैं उसी का पानी है। ये इसमें डालेंगे थोड़ा सा, शायद इससे जो है। और आप लोग कुछ जानते हो तो बताइएगा, क्योंकि अभी पूरी तरह से सूखा नहीं है पौधा। गाइस, ये मेरी कैंडी भी है, यहाँ पर बैठी है। और कैंडी, ओ कैंडी, ये लो। और मेरे कुत्ता ये भी खाता है, घास भी खाता है। क्या आप लोग का भी कुत्ता खाता है? देखो कैसे सूंघ रहा। कैंडी, ओए कैंडी, कैंडी, ओए कैंडी, ओ कंटी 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 कंटी, ओ कंटी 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 कंटी। इधर देखो, इधर देखो। घास खाओगे तुम? घास खाओगी? घास खाओगी? गाइस, ये हमारी कैंडी है और इसका कान में खुजली बहुत होती है। देखो ये कैसे खुजलवाती है। ये देखो, ये देखो, आँख बंद कर लेगी। और इसको हम लोग मारते भी हैं। ये क्या है मामी? ये है क्या है? ये है वो आटा का बूरा, जो रोटी बनाने के बाद थोड़ा सा आटा बच जाता है तो उसी को हम तवे पे भून के इसमें ज़रा सा शक्कर डाल देते हैं और चींटियों को डाल देते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ पे चींटियाँ बहुत आती हैं। ये तो इन लोगों के लिए भी ये हो जाता है। यहाँ पे देखिए चींटियाँ बहुत टहल रही हैं। हाँ, टहल तो रही हैं। ये देखो गाइस, हमारे यहाँ चींटियों को भी भोजन दिया जाता है।
तो यहाँ पे थोड़ा सा डाल देते हैं तो चींटियाँ अपना भोजन ले लेती हैं। गाइस हमारे छत पर ही एक छोटा सा तैयार की है मेरी मम्मी गार्डन, जो कि कुछ ऐसा है। कबाड़ वबाड़ रखा है, उस पर मत ध्यान दीजिएगा क्योंकि किसकी छत पे कबाड़ नहीं रहता। अब ये तो नॉर्मल सी बात है। ये देखिए ऐसे है, वो देखिए डाला जा रहा हर जगह खाना चींटियों को। और ये कुछ ऐसे है और यहाँ पर कुछ ऐसे है हमारा गार्डन। ये सामी का पौधा है ना ये मामी, जो महकता है। ये माता रानी को चढ़ाया जाता है। ये माता रानी को चढ़ाया जाता है। ये दोनक पौधा है और ये सूंघने में बहुत अच्छा लगता है। अगर आप लोग के पास पैसे नहीं है सेंट खरीदने के तो इसी को लगाएं। और ये है हमारा छोटा सा गार्डन। यहाँ पर गुड़हल का फूल है जिसमें फूल भी लगे थे, ये देखो मुरझा गया। इसको इसी में डाल दो, खाद बन जाएगा। और बढ़िया बढ़िया है, छत पर ही सारी चीज़ें हैं लगी, आप लोग भी लगाओ बढ़िया। और वो मेरा कुकुर है, इसको पानी चाहिए, पानी चला देते हैं हम लोग। ये लो पी लो। ये देखो कैसे पानी पीता है। ये हमारा कुकुर पानी पी रहा। पी लो। धीमा करते क्या, धीमा करते क्या? पियो। हाँ पी लिया, इसने पानी पी लिया है। अब इसको मारेंगे। और ये हमारे यहाँ दिया जलाया जा रहा है। और कार्तिक मास का महीना है। वैसे दीपक तो रोज जलाती हूँ मैं शाम को, साल के 12 महीना, लेकिन कार्तिक का महीना कुछ ज़्यादा पावन होता है, इसलिए जो है कार्तिक में दीपक अवश्य जलाना चाहिए। सुबह मॉर्निंग में भी दीपक अवश्य जलाना चाहिए। हाँ गाइस, और हमारे यहाँ का मौसम देखिए बहुत ही अच्छा हो रखा है। यहाँ सामने वाली छत पर हमको लग रहा है आज खाने पीने का सामान आया भाई। और ये देखिए दिया जलाया जा रहा है। सारे पौधों को दिया चाहिए। मौसम बहुत ही अच्छा हो रखा है। वो सामने लाइटिंग हो गई। हमको लग रहा है यहाँ पे खाने पीने का माहौल है। छत पर ही बफर सिस्टम लगा है। ये हमारा यहाँ पर भी दिया जलाया गया। और बस ये हमारा कुत्ता बैठा है। कैंडी कुछ खाएंगे आप? काश ये लोग हम लोग को भी बुला लें खाने वाने के लिए, लेकिन नहीं जा सकते हैं क्योंकि शहर में कोई इतना ज़्यादा रिश्ता नहीं रखता है। ये है हमारे अगल बगल का एरिया और बढ़िया लग रहा है, बढ़िया मौसम है। और ये हमारी कुकुर घूम रही है। कैंडी आ इधर, ये देखो कैंडी क्या है, ये देखो। गाइस ये कुत्ता नाक कटवाने में पीछे नहीं रहता, ये बात नहीं सुनती है। और अब हम अपने पौधों में पानी डालने जा रहे हैं। डालो आपको नहीं ले रहा। चलो यार मामी यार, No. हम लोग यहाँ पर भी पौधे में डालेंगे पानी, यहाँ पर भी डालते हैं, सारे पौधे में पानी डाल देते हैं। फिर अब चलो शाम हो रही है, अब हम लोग कल के वीडियो में मिलेंगे। बाय बाय। मौसम काफ़ी अच्छा है। सो गाइस मिलते हैं। हमारे कैंडी से भी कहे तो बाय बाय। कैंडी बोलो बाय बाय। बोल कुतिया बाय बाय। ए कुकुर बोल बाय बाय। करिए बाय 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 बाय।